हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग साउथ सिस्टर ब्लॉग। माय नेम इज़ मोनिका। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं एक टीचर हूँ और आपको मैं आज बताने जा रही हूँ। आज हमारे स्कूल में एनिमल्स एक्टिविटी होगी, जिसके बारे में मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे हम एनिमल्स एक्टिविटी कर रहे हैं, कैसे बच्चों को एनिमल्स के बारे में समझा रहे हैं। वो हम आज आपको करके दिखाएंगे। ठीक है, आगे बने रहिए मेरे साथ इसी वीडियो में। मिलते हैं, बाय बाय। हेलो गाइस, जैसे कि मैंने आगे आपको व्लॉग में बताया था कि आज हमारे स्कूल में एनिमल एक्टिविटी है, जिसमें कि हम बच्चों को एक पोएम कराएंगे। उस पोएम का नाम है लकड़ी की काठी। आई होप आपको भी बहुत एंजॉय करोगे आप लोग। आप भी इस वीडियो को देखें, पूरा देखें प्लीज़। करके दिखाओ, सबको डांस करके दिखाओ। बोलो बोलो, चलो मैं अब डांस करता हूँ। लकड़ी की काठी, काठी पे घोड़ा, घोड़े की दुम पे जो मारा हथौड़ा, दौड़ा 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 तुम उड़ा के दौड़ा। लकड़ी की काठी, काठी पे घोड़ा, घोड़े की दुम पे जो मारा हथौड़ा, दौड़ा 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 तुम उड़ा के दौड़ा। ला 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 ला। लकड़ी की काठी, काठी पे घोड़ा, घोड़े की दुम पे जो मारा हथौड़ा, दौड़ा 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 तुम उड़ा के दौड़ा। लकड़ी की काठी, काठी पे घोड़ा, घोड़े की दुम पे जो मारा हथौड़ा, दौड़ा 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 तुम उड़ा के दौड़ा। ला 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 ला। घोड़ा था घमंडी, पहुंचा सब्जी मंडी, सब्जी मंडी बर्फ पड़ी थी, बर्फ में लग गई ठंडी। तबक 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 तबक। घोड़ा था घमंडी, पहुंचा सब्जी मंडी, सब्जी मंडी बर्फ पड़ी थी, बर्फ में लग गई ठंडी। पाँव छुड़ा के दौड़ा दौड़ा तुम उठा के दौड़ा। लकड़ी की काठी, काठी पे घोड़ा, घोड़े की दुम पे जो मारा दौड़ा, दौड़ा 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 तुम उड़ा के दौड़ा। ला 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 ला। घोड़ा अपना तगड़ा है, देखो कितनी चर्बी है, चलता है नरमी में, पर घोड़ा अपना अरबी है। तबक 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 तबक। घोड़ा अपना तगड़ा है, देखो कितनी चर्बी है, चलता है महरोली में, पर घोड़ा अपना अरबी है। पाँव छुड़ा के दौड़ा दौड़ा दो उड़ा के दौड़ा। लकड़ी की काठी, काठी की काठी, काठी पे घोड़ा, घोड़े की दुम पे जो मारा दौड़ा, दौड़ा दौड़ा दौड़ा। अब ये हमारी सेकंड पोएम स्टार्ट हो रही है, हाथी राजा। क्या नाम है मेरा? क्या आप मुझे अपने घर पे बुलाओगे? मुझे खाना खिलाओगे? क्या खिलाओगे मुझे? पराठा? नहीं, मुझे तो केले पसंद है, मुझे गन्ने पसंद है। खिलाओगे? कैसे बुलाओगे मुझे? फिर मैं बताऊं कैसे बुलाना मुझे? कैसे बुलाओगे? हाथी राजा, हाथी राजा, मस्त मलंग तू, हाथी राजा। हाथी राजा कहाँ चले, हाथी राजा कहाँ चले, सूंड हिलाते कहाँ चले, हाथी राजा कहाँ चले। मेरे घर भी आओ ना,
की बोल दी चटर पटर भाई चटर पटर। हाथी राजा आई होप आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखें। बाय।